अब 12 लीटर है दूध? हाँ 12 लीटर। ठीक है दादा, आप पे विश्वास भी है दादा, बहुत दूर जाने गए इतने दूर पंजाब च विश्वास के होंगे बंदे अपने। हाँ ताजा भी आई है। हाँ ताजा बच्चा देख ला, पीछे बच्ची है भाई बड़ा। सुबह दूध तो कट्टा हुआ है, खाली की सुबह दियो फीस खा लिया। सुबह खाली करी ना बाबू जी? हाँ